देखिए ये गाय से मेरा इसको अभी पाल दिए हैं। इसका गाय का पिछला बार क्या होता था, 3 बच्चा दी है गाय। 3 बार में जब भी दूध सुखाता था उसके बाद गर्म होती थी, उसके बाद पाल रहता था। इस बार इसमें अंतर, एक बहुत इंपॉर्टेंट अंतर हम देखे कि इस बार लगातार मिनरल मिक्सचर देते रह गए तो गाय लगता है कि 6 या 7 महीना में गर्म हो गई, और लगता है कि गर्म होने के बाद पाल रख लेगी तभी लगता है कि 5-6 महीना लगेगी। तो मिनरल मिक्सचर में इतना खिलाने से इतना इफेक्ट होता है। इस बार लगातार मिनरल मिक्सचर चलते रहेगा, इससे फ़ायदा बहुत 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 हुआ।